हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। भाइयों, तुमने लास्ट वीडियो में देखा होगा, इसको मैंने वॉशिंग करवाई थी। अब चलते हैं भाइयों मेरी बाइक स्प्लेंडर पे। देखो, इस बाइक की सर्विस और वॉशिंग कराऊंगा और तुम्हें दिखाऊंगा। ये देखो, ये इस बाइक को, इस बाइक में बहुत आवाज़ें आ रही हैं। चलो दिखाते हैं मिस्त्री को और पूछते हैं उससे क्या कुछ खर्चा है। इसको बढ़िया मेंटेन करते हैं भाइयों। कल मैंने जाना भी है, फिर बहुत से और भी सारे काम मेरे को इसी बाइक पे करने होते हैं, इसलिए आज इसकी सर्विस करवा लेता हूँ। आज मैं फ्री हूँ तो सोचा यही करवा लेता हूँ। चलो चलते हैं, लेट्स गो। भाइयों, अभी मैं यहाँ पे बाइक ठीक करा रहा था। ये देखो, एकदम ऊपर से गिरा, ये बच गया। अभी बाइक पे लगता यहाँ से क्या गिरा। तुम्हारा भाई उस स्पेयर पार्ट्स की दुकान से ले भी आया था। जब भी थोड़ा बहुत स्पेयर पार्ट्स यहाँ से लेना पड़ रहा है, उस सामान उसने और लगाया। बाइक में एक किस्म की पूरी कंडम हो चुकी थी। अब मतलब उसको नया जीवन मिल गया। भाइयों, फाइनली तुम्हारा भाई बाइक की सर्विस करवा के घर आके सो गया था। अब उठाऊं, बाइक की कॉस्ट आई है 2200 रुपये सर्विस की, 15,000 किलोमीटर चलने के बाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। टिल टाइम गुड बाय। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।